क्या कभी ऐसा सोचा है कि जो लक्ष्य 10 साल में पूरे होने थे वो सिर्फ 6 महीने में हासिल हो जाएं? सुनने में तो ये नामुमकिन सा लगता है ना? लेकिन आज हम इसी कमाल के आइडिया को समझने की कोशिश करेंगे। हर साल नया कैलेंडर आता है, तारीखें बदलती हैं, साल बदल जाते हैं। पर एक सवाल है जो सोचने पर मजबूर करता है, जब कैलेंडर इतनी तेजी से बदल रहा है तो इंसान क्यों नहीं बदलता? अक्सर ऐसा महसूस होता है कि वक्त तो जैसे पंख लगाकर उड़ रहा है, लेकिन हम वहीं के वहीं खड़े हैं। पर सच तो ये है कि आने वाले 6 महीने किसी की भी जिंदगी पूरी तरह से बदल सकते हैं, अगर वो वाकई बदलना चाहें। अगर ये बात किसी को असंभव लगे तो जरा इन लोगों पर नजर डालिए। प्रियंका चोपड़ा सिर्फ 18 साल की उम्र में मिस वर्ल्ड बन गईं। सचिन तेंदुलकर ने 16 साल की छोटी सी उम्र में अपना क्रिकेट डेब्यू किया। और एलन मस्क, उन्होंने सिर्फ 5 साल के अंदर अपना पहला रॉकेट लॉन्च कर दिया था। यहाँ तक कि सुंदर पिचाई भी गूगल के अंदर बहुत तेजी से आगे बढ़े। इन सब ने ये साबित किया है कि बड़े लक्ष्यों को भी बहुत कम समय में हासिल किया जा सकता है। तो असली सवाल यही है ना, कि अगर ये लोग कर सकते हैं तो फिर किसी और को क्या चीज़ रोक रही है? ये एक बहुत सीधा और गहरा सवाल है। चलिए आज इसका जवाब ढूंढने की कोशिश करते हैं। तो चलिए इस सफर को शुरू करते हैं। ये है हमारा रोड मैप। हम उस बड़े वादे से शुरू करेंगे, फिर एक एक करके उन 6 नियमों को समझेंगे, जिसमें गायब होना, लक्ष्य तय करना, एक ठोस योजना बनाना, फोकस, जवाबदेही और आखिर में हमेशा सीखते रहना शामिल है। और अंत में बात होगी एक्शन लेने की। तो पहला नियम, और शायद सबसे मुश्किल नियम भी यही है, 6 महीने के लिए गायब हो जाना। और नहीं, इसका मतलब कहीं छिप जाना नहीं है। इसका मतलब है अपने लक्ष्य पर 100% ध्यान देने के लिए खुद को हर तरह के डिस्ट्रैक्शन से सामाजिक और मानसिक रूप से अलग कर लेना। सोचिए, दरवाजे बंद, दोस्त, रिश्तेदार, पार्टियां, सब कुछ समय के लिए भूल जाना। जैसे मशहूर लेखक युवाल नोआ हरारी करते हैं, वैसे ही अपने मन और शरीर को सिर्फ और सिर्फ अपने मकसद के लिए लगा देना। मतलब 6 महीने के लिए ये मान लेना कि दुनिया के लिए कोई इंसान है ही नहीं, बस वो और उसका लक्ष्य है। अब सवाल है, गायब होने का मतलब असल में क्या है? इसका मतलब है इन सब चीज़ों को अपनी ज़िंदगी से बाहर निकालना। वो रिश्ते जो ध्यान भटकाते हैं, वो पार्टियां जिनका कोई मतलब नहीं, वो ऑनलाइन ग्रुप्स जो सिर्फ टाइम पास हैं, जो कॉन्टैक्ट सिर्फ समय बर्बाद कर रहे हैं, उन्हें ब्लॉक करना होगा। सोशल मीडिया की स्ट्रीक्स अगर टूटती हैं तो टूटने दें, ये सब कुछ छोड़ना होगा। इस दौर के लिए पूरी तरह से स्वार्थी बनना पड़ेगा, और ये कोई बुरी बात नहीं है। इसका मतलब है सिर्फ अपने बारे में सोचना, अपने लक्ष्यों के बारे में, अपने सपनों के बारे में। जो भी चीज रास्ते से भटका रही है उसे दिमाग से निकाल फेंकना होगा। ये त्याग किसी और के लिए नहीं, खुद के लिए है। ठीक है, तो अब जब ध्यान लगाने के लिए माहौल बन गया है, तो अगला सवाल ये है कि ध्यान लगाना किस पर है। और यहीं आते हैं हमारे अगले 2 नियम, एक साफ लक्ष्य और उसे हासिल करने की एक पक्की योजना। नियम नंबर 2 है एकदम क्रिस्टल क्लियर लक्ष्य तय करना। और इसका सबसे बेहतरीन उदाहरण है J.K. रोलिंग। उनका 10 साल का लक्ष्य था एक सफल लेखिका बनना। पर इस बड़े लक्ष्य को पाने के लिए उन्होंने क्या किया? उन्होंने खुद को एक होटल में बंद कर लिया और सिर्फ 6 महीने के अंदर हैरी पॉटर का पूरा पहला ड्राफ्ट लिख डाला। पर यह हुआ कैसे? इतना बड़ा काम 6 महीने में कैसे हो गया? जवाब इस एक नंबर में छिपा है, 2000। उन्होंने रोज 2000 शब्द लिखने का छोटा पर पक्का लक्ष्य बनाया। बस यही, ये दिखाता है कि एक बड़े पहाड़ जैसे लक्ष्य को छोटे छोटे रोज के कदमों में तोड़ना कितना जरूरी है। और यहीं से आता है हमारा तीसरा नियम, एक डिटेल्ड एक्शन प्लान बनाना। एलन मस्क की कंपनी स्पेसएक्स ने बिल्कुल यही किया था। 3 बार फेल होने के बाद उन्होंने अपने बड़े लक्ष्य रॉकेट लॉन्च करने को छोटे छोटे कामों में तोड़ा, जैसे डिजाइनिंग, फंडिंग, टेस्टिंग, और हर छोटे काम के लिए एक डेडलाइन सेट की। और नतीजा हम सबके सामने है। तो अब लक्ष्य साफ है और योजना भी तैयार है। लेकिन किसी भी योजना को हकीकत में बदलने के लिए 2 सबसे जरूरी ताकतें चाहिए होती हैं। एक अटूट अनुशासन और दूसरा एक मजबूत सपोर्ट सिस्टम। अब हम इन्हीं 2 नियमों पर बात करेंगे। नियम नंबर 4 है जबरदस्त फोकस और अनुशासन को अपनाना। और जब भी अनुशासन की बात होती है तो एक ही नाम दिमाग में गूंजता है, पूर्व नेवी सील डेविड कॉगिंस। जरा इस आंकड़े को देखिए, 50 किलो,
डेविड गॉगिन्स ने नेवी सील्स में शामिल होने के लिए सिर्फ 3 महीने में 50 किलो वजन कम किया था। ये उनकी जबरदस्त इच्छा शक्ति और मानसिक मजबूती को दिखाता है। वो कोई सुपर ह्यूमन नहीं है, बस उनका अनुशासन और फोकस एक्स्ट्राऑर्डिनरी है। डेविड गॉगिन्स की एक बात हमेशा याद रखने लायक है। वक्त तो बीत ही जाएगा, डटे रहो और जीत जाओगे। मतलब कोई एक बार फेल हो, 2 बार हो या 10 बार, लेकिन अगर वो डटा रहा तो 11वीं बार जीत पक्की है। लेकिन दुनिया के सबसे ज्यादा अनुशासित इंसान को भी कभी-कभी बाहरी सहारे की जरूरत पड़ती है। और यहीं पर आता है हमारा नियम नंबर 5, जवाबदेही की तलाश करना। और इसका एक शानदार उदाहरण है ओपरा विनफ्रे। ओपरा अपनी कामयाबी के शिखर पर होने के बावजूद खुद को हमेशा मेंटर्स और अपनी जैसी सोच रखने वाले लोगों से घेरे रखती थीं। वो मानती हैं कि जब भी वो रास्ता भटकती हैं या मोटिवेशन कम होता है, तो यही लोग उन्हें वापस सही ट्रैक पर लाने में मदद करते हैं। तो अब बात करते हैं हमारे आखिरी और छठे नियम की। ये वो नियम है जो ये पक्का करता है कि 6 महीने में मिली सफलता आगे भी बढ़ती रहे। और वो नियम है लगातार सीखते रहना और वक्त के साथ खुद को बदलते रहना। इसे समझने के लिए अमेज़न की कहानी से बेहतर कुछ नहीं हो सकता। 1994 में अमेज़न सिर्फ एक ऑनलाइन किताबों की दुकान थी, लेकिन वो सीखते रहे, बदलते रहे और आज वो एक ग्लोबल पावर हाउस है। ये कैसे हुआ? क्योंकि उन्होंने लगातार नई चीजें सीखीं और नई टेक्नोलॉजी को अपनाया। ये सब कुछ मुमकिन हुआ जेफ बेज़ोस की इस सोच की वजह से। बड़ा सोचो, अपनी गलतियों से सीखो और बहुत तेजी से सुधार करो। यही वो मानसिकता है जिसने अमेज़न को हमेशा बाजार से एक कदम आगे रखा। बदलाव ही दुनिया का नियम है और जो इसके साथ बदलता है वही आगे बढ़ता है। तो इन सभी 6 नियमों को अगर हम एक साथ मिला दें तो बनता है 6 महीने का ट्रांसफॉर्मेशन। ये एक ऐसा दौर है जब कोई इंसान हर भटकाव से दूर होकर पूरे अनुशासन और जवाबदेही के साथ हमेशा सीखने की मानसिकता रखते हुए अपनी एक ठोस योजना पर काम करता है। ये चार्ट पूरी कहानी को एक नज़र में दिखा देता है। एक तरफ है 10 साल की धीमी प्रगति, जहां ध्यान 100 जगह बटा हुआ है, और दूसरी तरफ है वो 6 महीने जहां पूरा फोकस सिर्फ एक लक्ष्य पर है। नतीजा कई गुना ज्यादा प्रगति। तो अंत में बस एक सवाल, अगले 6 महीने तो गुजर ही जाएंगे, ये तो तय है। सवाल सिर्फ ये है कि कोई इंसान इन 6 महीनों के आखिर में खुद को कहाँ देखना चाहता है। फैसला हर किसी का अपना है।